Hello everyone, welcome to my channel Smiling Hearts Forever. In this video we will learn the sounds of consonants. इससे पहले वाले वीडियो में हमने वाउल साउंड सीखे थे. इस वाले वीडियो में हम कॉन्सोनेंट साउंड्स को सीखेंगे. ये साउंड्स बहुत ही आसान है, आप आराम से सीख सकते हो. अगर एक बार आपने सीख लिया तो आप आराम से अपने बच्चों को सिखा सकते हो, बट आपको इसमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी. ओके, आसानी से जो चीज़ मिल जाए उसका कोई मज़ा नहीं, तो आपको इसमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और फिर आप आराम से सिखा सकते हैं. सो यहाँ पे मेरे पास ये एक चार्ट है. यस, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा. ये मैंने जो वाउल्स है उसको रेड कलर में लिख रखा है और जो कॉन्सोनेंट्स है उन्हें ग्रीन कलर में लिख रखा है. So let's begin with the sound, consonant sounds. It is B, B, B. बा नहीं बोलना है, B. It is K, K. This is D, D. डा नहीं बोलना, D. And this is फूक मारना है. And this is G, G. And this is, इसको ह नहीं बोलेंगे हम, ह नहीं बोलना है. इसे हमें बोलना है जैसे सर्दियों में हम धुआं निकालते हैं ना मुंह से देखने के लिए ठंडक. इन द सेम वे. ओके, फिर यहाँ पर है ज, ज. फिर क, को क नहीं बोलना है, इसे बोलना है ख, ख. जैसे हमने सी को बोला था, इन द सेम वे उसी प्रकार से ही हमें इसे क को भी बोलना है. ओके, देन ल, एल, ल. अब इसमें आपको ध्यान देना पड़ेगा, 2-4 बार आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी. जीभ की मूवमेंट कहाँ हो रही है, पीछे की तरफ हम लेते हैं और ऊपर के जो तालू है उस पर हमारी जीभ सामने वाले दांत और तालू से थोड़ी सी चिपकती है जब हम बोलते हैं. ओके, देन इसको म नहीं बोलेंगे, एम, एन, अब बोलने में कहाँ आपका यहाँ ऊपर लग रहा है और पीछे की तरफ ले रहे हो आप जीभ को. देन प, प. ओके, देन क्व, क्व. क्यू को हम क्व, क्यू और यू दोनों का साउंड साथ मिलाकर बोलेंगे तो इसका साउंड बनता है क्व, क्यू, क्व. देन आर, आर का साउंड है र, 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 र. पीछे की तरफ जाती है जी, र. देन एस, सांप कैसी आवाज निकालते हैं, लाइक दैट. टी, ट, ट. वी, w, डब्ल्यू, व, व. एक्स, इसमें क और स साथ में जब आप बोलोगे तो एक्स, एक्स की साउंड निकलेगी. वाई, य, य. जेड, जेड जी बोलता है, जी. जेड नहीं बोलते, जी बोलते हैं. ओके, अब हम कुछ इनसे जुड़े हुए साउंड से, कॉन्सोनेंट साउंड से जुड़े हुए कुछ वर्ड्स को देखेंगे और उन वर्ड्स को जब मैं दिखाऊंगी पिक्चर्स के साथ, आप उनको रिपीट करना मेरे साथ, तो बिल्कुल आराम से आप सीख पाएंगे और इट विल बी वेरी इजी फॉर यू. ब, बॉल. सी के 2 साउंड्स होते हैं, ख और कार. सीरियल. ड, डॉग. फिश. जी के भी 2 साउंड्स हैं, जैसे सी के थे ऐसे जी के भी 2 साउंड्स हैं. एक साउंड है ग और दूसरा साउंड है ज. ग, गोट. ज,
giraffe. Hand. Joker. King. Lion. Monkey. Nest. Parrot. Queen. Rabbit. Sun. Tiger. Van. Watch. Box. Yo-yo. Zip. If you like the video, please like, share and subscribe my channel. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करना, सब्सक्राइब करना और लाइक का बटन ज़रूर दबा देना. थैंक यू.